हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब। स्टार इलेक्ट्रॉनिक की ओर से आज मैं आपके लिए लेकर आया हूं यामाहा का नेचुरल साउंड कैसेट डेक। दोस्तों, सिल्वर कलर जिसका मॉडल नंबर है KXW321 एंड ब्लैक कलर जिसका मॉडल नंबर है KAW421। दोनों सेट एकदम मिंट कंडीशन के, बहुत अच्छी कंडीशन के, एकदम न्यू कंडीशन का ही है, क्योंकि अभी इनकी लेमिनेशन भी नहीं उतरी है। ये आप देख सकते हैं, इनकी डोर पेन की अभी लेमिनेशन भी है ये, और आप इनको अंदर से भी देख सकते हैं। बिल्कुल न्यू कंडीशन के मेरे पास ये दोनों कैसेट प्लेयर, मिंट कंडीशन मेरे पास दोनों कैसेट प्लेयर आए हैं। बस केवल फ़र्क इसके कलर का ही है। एक आप देख सकते हैं, ये सिल्वर कलर में यामा और ये ब्लैक कलर में, और मॉडल एक ही है, फंक्शन एक है। आइए मैं दोनों को चलाकर एक एक करके आपको चलाकर दिखाता हूँ, बाकी इनके कुछ फंक्शन मैं आपको बताता हूँ। दोस्तों, पहले मैं फंक्शन बता देता हूँ। मॉडल एक ही हैं और फंक्शन तो लगभग सारे एक ही हैं। यहाँ ये स्टैंड बाय ऑन, और ये इसका प्ले है, ये फॉरवर्ड, ये रिवर्स, और डेक 2 का ये प्ले, ये फॉरवर्ड, रिवर्स, और जी स्टॉप एंड काउंटर रिसेट और डायरेक्शन ऑटो रिवर्स। दोनों ऑटो रिवर्स ये कैसेट प्लेयर हैं, आप ऑटो रिवर्स चला सकते हैं इसमें। डायरेक्शन ऑटो रिवर्स बदलने के लिए ये है। इसी तरीके से ये नीचे वाला भी सेम सिस्टम है, और आप यहाँ देख सकते हैं, ये इसका रिकॉर्डिंग लेवल है, ये फ़ोन है, और ये ब्लैक कलर में लेवल है, बैलेंस है, और प्ले ट्रिम्स है, थोड़ी ट्रेबल को हाई और कम करने के लिए। तो चलिए मैं वीडियो शुरू करता हूँ, बाकी मैं इनको चलाकर इनके फंक्शन बाद में आपको और बताता हूँ। ये पावर ऑन करेंगे हम, यहाँ डिस्प्ले देख सकते हैं, नीचे वाले सेट का पावर ऑन करेंगे, ये देख सकते हैं डिस्प्ले। ये पहले मैंने नीचे वाले के कनेक्शन RC जैक में लगाए हुए एम्पलीफायर के थ्रू। पहले मैं ये चलाकर आपको दिखाता हूँ। एजेक्ट, थाम लो साथ जब तक हो, बात कुछ होती रहे, बात जब तक हो, सामने बैठे रहो तुम, रात जब तक हो। अरे रे अरे क्या हुआ। ये ऑटो रिवर्स के लिए, ये स्टॉप, ये रिवाइंड, ये स्टॉप, ये फॉरवर्ड, ये स्टॉप, ये प्ले। आइए डेक 2 चलाकर दिखाता हूँ। इसको एजेक्ट करेंगे, ये इसका एजेक्ट, ये प्ले के लिए, ये डायरेक्शन ऑटो रिवर्स, साथ जब तक हो, बात कुछ हो। यहाँ देख सकते हैं डोलवाई NR, ये डिस्प्ले में सब शो हो जाएगा। डोलवाई B एंड नॉर्मल। रात जब तक हो। स्टॉप, रिवाइंड, स्टॉप, फॉरवर्ड। ये डिजिटल डिस्प्ले में आपको ये काउंटिंग शो हो जाएंगी, और ये प्ले। तो दोस्तों, ये तो था हमारा ब्लैक कलर का, इसका मॉडल नंबर है KXW421। आइए अब मैं सिल्वर कलर की आपको साउंड सुनाता हूँ। बिल्कुल कंपनी की ओरिजिनल ट्यूनिंग है इनमें, और स्पीड वगैरह सब कुछ ओरिजिनल है, कोई छेड़छाड़ नहीं की हुई, और बिल्कुल मिंट कंडीशन के, न्यू कंडीशन के मेरे पास ये दोनों कैसेट प्लेयर आए हैं। अब मैं ऊपर वाले को चलाकर दिखाता हूँ, सिल्वर कलर को, और इसके लिए पहले मुझे RC जैक पीछे से चेंज करने होंगे, देख सकते हैं। ये इनके RC जैक में इस वाले कैसेट प्लेयर में लगाता हूँ। ये इसकी लाइन आउटपुट में, ये मैं आपको अब चला कर दिखाऊंगा। थोड़ी लीड शॉट है मेरी, कोई दिक्कत नहीं, ऐसे कर देता हूँ। ये देख सकते हैं, अब मैं सिल्वर कलर चला के आपको दिखाऊंगा।
ये पावर ऑन और एजेक्ट कैसेट दूसरी लगा लेते हैं इसमें। एम्पलीफायर ये ऑटो रिवर्स। और दोस्तों जैसे मैंने आपको ये रिवर्स फॉरवर्ड प्ले वगैरह दिखाया ऐसे ही इसमें फिर मैं इसकी वर्किंग भी दिखा देता हूँ आपको। ये फॉरवर्ड के लिए स्टॉप, ये रिवर्स के लिए स्टॉप, ये प्ले के लिए। बाकी डोल बाई NR, डोल बाई C नॉर्मल, ये स्टॉप, ये डेक B थी, ये डेक A चला के दिखा देता हूँ मैं आपको। प्ले देख सकते हैं ऑटो रिवर्स। इसका फॉरवर्ड देख लेते हैं, स्टॉप, रिवर्स, स्टॉप, प्ले। तो देखा दोस्तों आपने दोनों कैसे डेक फुल वर्किंग फुल रनिंग है। और ये आज मैंने दोनों पीस इसलिए ही डाले क्योंकि एकदम एक साथ ये पीस आए थे और बिल्कुल नई मिंट कंडीशन के आए थे। मैंने कहा आज एक साथ ही इनको दिखा देता हूँ। जिस भाई ने पसंद करना हो, लेना हो, कोई भी इसमें कलर चूज़ कर सकते हैं। और इसकी डबिंग भी दोनों फ़ाइन है, दोनों की आप दोनों की डबिंग फ़ाइन है। ये डबिंग नॉर्मल और हाई स्पीड एंड नॉर्मल स्पीड से भी आप डबिंग इसमें कर सकते हैं। ये देखिए दोनों परफेक्ट सेट हैं, एकदम फुल रनिंग है। और मैं इनकी बैक साइड अभी आपको अब दोनों को ही दिखा देता हूँ। देख सकते हैं दोस्तों ये इसकी बैक साइड, दोनों नीट एंड क्लीन पीस हैं, जो कि आपने अभी इनका फ्रंट देखा ही है। और ये बैक साइड है, ये आप देख सकते हैं। ये आइए RC जैक के बारे में बता देता हूँ। ये प्ले और ये रिकॉर्डिंग के लिए लाइन आउटपुट एंड लाइन इनपुट, इसी तरीके से ये नीचे भी है, प्ले, रिकॉर्डिंग, लाइन आउटपुट एंड इनपुट। और ये यामा कॉर्पोरेशन मॉडल नंबर वगैरह, इसका सीरियल नंबर। और यहाँ देख सकते हैं मेड इन मलेशिया के हैं ये दोनों पीस। और चलिए दोस्तों मैं इनका प्राइस बता देता हूँ। तो देखा दोस्तों आपने ये यामा स्टीरियो कैसेट डेक और एक ब्लैक कलर एंड सिल्वर कलर, और दोनों की आवाज़ आपने देखी। बहुत बढ़िया साउंड, बहुत बढ़िया आवाज़ निकल रही है और दोनों मिंट कंडीशन के हैं। इस तरीके के कैसेट डेक कम ही आते हैं, इतने नई कंडीशन के और इतने परफेक्ट फुल वर्किंग। और दोस्तों अगर ये किसी ने लेने हैं, परचेज़ करने हैं, तो मैं इनको देता हूँ केवल 9000 ओनली। एक पीस आपको 9000 का मिलेगा, 9000 रुपये का। आप या ब्लैक के कैसेट प्लेयर ले सकते हैं या सिल्वर ले सकते हैं। दोनों के रेट मैंने सेम ही रख दिए हैं कि कोई रेटों की वजह से, कलर की वजह से रेटों में डिफरेंट ना हो। और आप हमसे कोई सा भी पीस ले सकते हैं। दोनों फुल रनिंग है, बहुत बढ़िया साउंड क्वालिटी है, ये आपने देखी। और इसे लेने के लिए आप हमसे मिल सकते हैं, संपर्क कर सकते हैं। धन्यवाद।